क्या तुमने सोचा कभी कभी हमारी हड्डियों में से चटकने की आवाज क्यों आती है? ये पट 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 पटाखे क्यों फूटते हैं? तो देखो, हमारी हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में एक चिपचिपा गाढ़ा सा लिक्विड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं। इस लिक्विड का काम होता है कि ये हमारी हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ बनाए, फ्लेक्सिबिलिटी बनाए रखे और हड्डियों को आपस में टकराने से रोके। पर होता क्या है कि जब हम फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं या हमारी हड्डियों को खींचते हैं तो इन जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा और इसकी वजह से उस लिक्विड में एयर बबल बन जाते हैं। तो जब ये बबल बनते हैं और फूटते हैं तब पट पट चटकने की आवाज आती है। कुछ लोग सोचते हैं कि हड्डियों को चटकाने से अर्थराइटिस हो सकता है, हड्डियां कमजोर हो सकती हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। बिंदास चटकाओ। मम्मी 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 गर्दन अटक गई, मम्मी मम्मी।